हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी F14 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती ना, तो आपको इस साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहला सॉल्यूशन आपको करना क्या है। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का। इसमें आपको ना रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की जो प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ना अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी-कभार पता नहीं लग पाता है कि अपडेट आया हुआ है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती है। तो आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है? देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का ना इंटरनेट आपको चालू रखना है। ठीक है, इसके बाद आपको जो है मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे, इसमें आपको है ना सबसे ऊपर की साइड सर्च आइकन का ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में सॉफ्टवेयर अपडेट टाइप करना है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ये ऑप्शन शो होगा, सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको इस सॉफ्टवेयर अपडेट के पेज में लेकर आएगा। आपको ये डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। तो यहाँ पर आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन ये दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक काम ये करना है। देखिए, आपके मोबाइल फोन का अगर ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन के ब्लूटूथ को बंद रखना है। ठीक है ना। और ये भी आपको चेक करना है, अगर आपके मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो इससे भी आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो आपको ये अपना एयरप्लेन मोड भी बंद करके रखना है। और आपको ये भी चेक करना है, आपका मोबाइल फोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से अपने फोन को हटा देना है। ठीक है ना। दोस्तों, ये जो मैंने आपको 2-3 सेटिंग बताई है, ये जो तीनों सेटिंग में से अगर कोई भी सेटिंग आपकी चालू रहेगी ना, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है ना। इन्हें आपको बंद रखना है। आपको इन्हें तब चालू करना है जब आप इन्हें यूज़ करेंगे, अदरवाइज़ फालतू के समय बंद रखना है। ठीक है ना। अब दोस्तों, इसके बाद यहाँ पर आपको एक काम और करना है। देखिए, आपको अपने फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ़ करना है। ठीक है ना। होता क्या है कि उसमें थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी साउंड की प्रॉब्लम आती है। ठीक है ना। तो हल्के हाथों से साफ़ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। सबसे आखिरी प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है। ठीक है, फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है। आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन होगा, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले ना 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है। ठीक है, इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस बताए सारे आपको यूज करने, तो इससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपको मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से आपकी प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।